ये स्विफ्ट 2015 मॉडल, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी हम इसको देखते हैं क्या फॉल्ट है इसमें। ये देखिए सेल्फ ले रहा हूँ, अब इसमें आपको फॉल्ट बताएंगे इसमें क्या फॉल्ट है। इसमें एक चीज़ और देखिए, नोटिस करिए आप, यहाँ पर देखिए डीजल नहीं बता रहा। हो सकता है इसमें फॉल्ट ये चूहा ने वाल काट ली हो। डीजल हवा है भैया, क्या बीमारी है देखो। एक फॉल्ट हमको यहाँ मतलब फ्यूल पंप इसका काटा हुआ है, फ्यूल पंप का वायर। दे हौदे साले को घुसत कहाँ से मुझे जाली लगा लगता है। तो जाली लगा हे दे देखा, हे देखो काट दे मस्त पर एक अंदर चूहा हो यार। बमफड़वा के पीछवा से तब घुसत है इनके लगा बमफड़वा के पीछवा से जगह चले तो चूहा वायर काट लिया, आप लोग देख ही रहे। जोड़कर आपको अपना फाइनल करके आपको वीडियो भी दिखाते हैं। हमारा सब देखिए पैक हो चुका है वायरिंग वोरिंग। अब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं स्टार्ट होती है। हमने चाबी लगाया, अभी भी फ्यूल गेज बता नहीं रहा। हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं रही, हम लगाते हैं लिफ्ट स्कैनर लगाते हैं, इसमें देखते हैं क्या फॉल्ट बना रहा। ये देखिए फ्यूल बताने लगा है। अरे ये मीटर खराब है ना, एक कर दो ना, चेंज भी बन जी भाई तेलवा बताओ कैसा वो ना भाई। अरे वो चूहा काट करते हैं गावा लंग अच्छा पानी ब्रिज में इतना भाई ला भाई हां पट गया बनवा वो फोल्डर ना बाद में ये लगा ना। हां एक बनवा ले तुरंत कहीं गाड़ी के चलाओ, कम से कम 10 किलोमीटर आप 15 दिन बाद खड़ा हो। 15 दिन वो ना जिसे अभी तनका चला दिए चूहा में हुई है ना भाई। हम जाते हैं, ये अपना स्कैनर से कनेक्ट करते हैं। अब जाते हैं मारुति में, मैनुअल इंडिया गड़िया दा लेके जाते हैं आपको ना परसों आपका बोला। हां आ गया भाई बोला सर हेलो। अरे आज मर्दबा खाना अभी हमके गड़िया से न्योता कर ले, कल यहाँ दूसरे गाड़ी मांग के कल यहाँ निकल जाएंगे दोपहर बताओ चला तो कि आज निकली गड़िया, कल निकला होता है तो गड़िया का नाम 6-7 तारीख को खड़ा हुई। आज अपने दोस्तों बहन के बियाह, आज बियाह। ये हमारा कनेक्ट हो गया। कल आने होता तो अतरौलिया। अरे भैया इसमें रोड डेली नहीं होता है, 30 तारीख तक इसमें एक्चुएटर सप्लाई वोल्टेज का सर्किट ओपन बता रहा है। अब इसमें देखते हैं एक्चुएटर का क्या क्या दिक्कत हो रही है। अब चलते हैं हम इंजन में। हाँ भैया एक्चुएटर का दिक्कत, ये एक्चुएटर नहीं काम कर रहा इसको। बुढ़वा हमारा एक से एक मार के रसे जहाँ गिलहरिया में मार तो बात कहीं बर्बाद है बर्बाद हो रहा क्या करा था बेटा। नहीं गले में चप फिर निकल लगाओ, ले तो छोड़ दे तो बात निकल करके लगा लीजिए। ठीक है, नहीं बंद 20 एम्पियर बंद लेकिन चलो आवत है। हाँ सही किलो बताओ, तेल अगर आज स्टार्ट हो किलो बताओ तो कटो नहीं बताओ वो ना करो। अरे ये चाहिए भैया गड़िया महिला मतलब छाड़ का काम है जल्दी है महिला
पानी फ्रिज वाला हो गया वही ना बताओ, चलो तो बताओ। चलिए बंद कर दें। चलिए बंद कर दीजिए। बंद कर देते हैं। क्या भी ऑन करिए, ऑन करिए भैया। ऑन कर दे। चालू हो गया, आप चला गाड़ी स्टार्ट करिए। स्टार्ट कर रहे हैं। हाँ स्टार्ट करिए। न्यूट्रल होना दे। हाँ न्यूट्रल। चेक कर लिया ना। गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये हो गई हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई। सही बताइए भैया, चूहा कट लेना ना।